जी, सो फाइब्रोइड यूट्रस हमने करना है आज. ओके, सो मरियम आपके पास कोई केस है या मैं ही दे दूं, नहीं मैडम, आप दे दें, मेरे पास नहीं. या आप खुद कोई स्पेसिफिकली डिस्कस करना चाह रहे हो फाइब्रॉइड से रिलेटेड कोई सिनेरियो? मे बी इफ यू वांट टू डू लाइक फाइब्रॉइड विद सब फर्टिलिटी, यू वांट टू डू फाइब्रॉइड विद एचएमबी इन अ यंग गर्ल, फाइब्रॉइड इन एचएमबी अबव 40, फाइब्रॉइड इन एचएमबी विद पोस्ट मेनोपॉजल क्लिनिक, तो वो उस किस्म का बता दो, मैं वैसा सिनेरियो बना के आपको दे देती हूँ. मैडम फाइब्रॉइड विद सब फर्टिलिटी अगर है तो. चलो वो कर लेते हैं. फाइब्रॉइड विद सब फर्टिलिटी वैसे हमने पहले भी बड़ी दफा डिस्कस किया, वी विल डिस्कस इन डिटेल फाइब्रॉइड विद सब फर्टिलिटी टुडे, लेकिन एंड पे सॉरी आखिरी 15 मिनट में हम फाइब्रॉइड के बाकी जो छोटे छोटे और सिनेरियोज मैंने बोले हैं वो भी कवर कर लेंगे क्विकली. सो पेशेंट इज 32 years ऑफ एज एंड शी इज नलीपैरस एंड शी हैज कम टू यू विद प्राइमरी सब फर्टिलिटी एंड ऑन अल्ट्रासाउंड देर इज फाइब्रॉइड, देर आर 3 फाइब्रॉइड्स एंटीरियर एंड पोस्टीरियर वॉल, हाउ आर यू गोइंग टू मैनेज? हर हस्बैंड सेमन एनालिसिस रिपोर्ट इज नॉर्मल. जी मरियम, जी मरियम आवाज आ रही है? मैडम जी मरियम, हेलो. ये स्ट्रक्चर्ड डिस्कशन होगा ना? स्ट्रक्चर्ड कर लेते हैं, अगर किसी ने रोल प्लेयर बनना है तो रोल प्लेयर बन जाए. आई थिंक वी विल डू स्ट्रक्चर्ड डिस्कशन हियर क्विकली. ठीक है जी मरियम बताएं. अस्सलाम वालेकुम. आई हैव रेड द इंस्ट्रक्शन एंड आई एम रेडी फॉर स्ट्रक्चर डिस्कशन. फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल इंट्रोड्यूस माय सेल्फ विद टू द पेशेंट एंड आई विल टेक द पेशेंट्स इंट्रोडक्शन रिगार्डिंग हर एज एज इज गिवन हर नेम मैरिड सिंस हाउ लॉन्ग एंड आर द कपल दे व्हाट इज द एजुकेशन स्टेटस ऑफ द पेशेंट एंड व्हाट इज द जॉब ऑफ द पेशेंट and I will ask about since how long they are living together and what is the coital frequency in the week and any coital problem have they or not, and then I will inquire about that does she have any symptoms of headache, blurred vision and nipple discharge or any symptoms of acne, hirsutism or weight gain or any heat and cold intolerance or any history of TB in herself or in her family. And I will ask about as the husband semen analysis is normal, so what workup have they done until now and what treatment has she taken up till now, and then I will go through her menstrual history, how is her cycle, what is the cycle regularity, frequency and duration, and does she have any dysmenorrhea, dyspareunia, postcoital bleed, and then I will take her past medical history and in which I will inquire about any medical illness like diabetes, hypertension and any TB, asthma, and in the any surgical intervention done in the past, and is she allergic to any medication, is she a smoker, and I will inquire about her socioeconomic status, and then after history I will go to the examination. In examination I will check her BMI and her BP pulse and temperature. I will do her thyroid examination, CVS and respiratory examination, and I will do her per abdomen examination to look for any mass palpable, to know her site, size, location, and mobility. And then I will do her local examination to look for any discharge and bleeding. And then I will do her bimanual examination. And on bimanual examination, I will be looking for her uterine size, position, mobility, tenderness, and I will do tenderness. And then on coming toward the investigations, in investigation, I will be looking for her baseline investigation, in which blood group, CBC, urine analysis, serology, and on in specific investigation, as husband semen analysis is already given, which is normal. I will be looking for day two hormonal profile, serum serum prolactin, TSH, and if
HST if ever done or not. I will inquire about that in day 21 progesterone of 28 day cycle. Okay. अच्छा नहीं ठीक है गुड. यू वर वेरी फोकस्ड और वेरी आपने बड़ा जल्दी वो कर दिया. थोड़ा सा हिस्ट्री एग्जामिनेशन में थोड़ी और एलाबोरेशन चाहिए थी. हिस्ट्री बहुत ही जल्दी आपने खत्म ही कर दी बिकॉज इनफर्टिलिटी की पेशेंट थी और हिस्ट्री एट द इन द स्टार्ट वाज गुड. आपने उस तरह से सारा क्वाइटरी फ्रिक्वेंसी एंड देन द प्रीवियस इन्वेस्टिगेशन और उसको लेकर चले हो. थोड़ा सा फाइब्रॉइड को और एलाबोरेट कर लेते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल को थोड़ा सा और डिटेल में, क्योंकि ये तो पेशेंट ही फर्टिलिटी की है ना इसके अंदर और नॉन केस ऑफ फाइब्रॉइड यूट्रस है, तो उसको कोरिलेट करना विद ऑल द स्पेसिफिक फीचर्स ऑफ फाइब्रॉइड, वो भी वो थोड़ा सा और एलैबोरेट. फिर एग्जामिनेशन बस वैसे ही सा था, मतलब उसमें ये था कि किसी भी पेशेंट का वो एग्जामिनेशन था. आपने फाइब्रॉइड का करके नहीं बोला ना, आपने उस तरीके से नहीं किया कि एब्डोमेन पे जब व्हेन यू वर डूइंग एब्डोमिनल एग्जामिनेशन आपने वो नहीं किया कि इफ यू कैन फील एनी मास, इफ इट्स कमिंग फ्रॉम यूट्रस और नॉट, और द लोअर मार्जिन इज पैल्पेबल और नॉट, और इफ इट इज इफ यू थिंक इट्स कमिंग फ्रॉम द यूट्रस उसकी कंसिस्टेंसी और वो सारा कुछ. तो आपने तो बस ऐसी कुछ साइट और वही बोल दिया जो किसी भी शायद चाहे नॉन गायनेकोलॉजिकल पेशेंट में कोई मैस की बात हल्की सी हो जाए हवा में, तो उसके उसके आपने फीचर्स चार बोल दिए, वो भी इनकम्प्लीट से. सो हिस्ट्री एग्जामिनेशन आपका बिल्कुल भी अप टू द मार्क नहीं था. इन्वेस्टिगेशन आपने बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बोली है, मतलब अच्छी थी वो, क्योंकि यू कवर्ड ऑल द इन्वेस्टिगेशन इन अ वेरी लेस टाइम विच इज वेरी वेरी गुड, और आपने कन्वे भी बहुत अच्छा कर दिया. So, I think it is very good. आप HSG बोल दो या आपको any tubal patency test if ever done, maybe laparoscopy or so, और फिर वही day 21 progesterone, वो सारी चीजें आपने बहुत अच्छी तरीके से बोली. So, I think you were good, but history को थोड़ा और elaborate, क्योंकि infertility की history है, maybe कोई previous surgery की details, कोई previous ovulation inductions की मजीद details, कुछ कुछ वो हो, और आई डोंट नो इफ इसका ठीक है, तो इस वजह से आपने उसको वो नहीं छोड़ना. और वो तो शुरू में शायद आपने कवर किया था कि इट्स द फर्स्ट मैरिज ऑफ द कपल और नॉट, ठीक है. और इसमें किसी ने कोई चीज ऐड करनी है या कुछ पूछना है तो बता दें. मैडम LMP, अच्छा बिल्कुल ठीक है. देखो शुरू में जो बायोडेटा की चीजें थी, ओनली एज वाज गिवन, इट वाज अ वेरी शॉर्ट सिनेरियो दैट वाज गिवन, मैरिड फॉर LMP एंड देन वही सारा कुछ के रेगुलर साइकिल्स हैं. अच्छा देखो इनफर्टिलिटी के अंदर जो एक क्विकली मैं आपको बताऊं, हिस्ट्री में आपने जो चीजें क्विकली कवर कर लेनी होती हैं, और उसके बाद जो नोन केस ऑफ अगर किसी की नोन कॉज है इनफर्टिलिटी की, तो उसको एलैबोरेट कैसे करना है. जिस तरह मरियम ने HOPI को स्टार्ट में बोला कि पहले तो आपने क्वाइटल फ्रीक्वेंसी, फर्स्ट मैरिज ऑफ द कपल लिविंग टुगेदर और नॉट, और क्वाइटल फ्रीक्वेंसी और क्वाइटल हिस्ट्री डिटेल में ले लेनी है. उसके बाद आपने फॉरन से, जैसे मरियम ने बात की फॉर प्रीवियस इन्वेस्टिगेशन की, वो इसलिए कि अगर किसी एक इन्वेस्टिगेशन में कोई मसला होता, जैसा कि हस्बैंड का फॉर एग्जांपल से मैंने एनालिसिस पेशेंट कहती कि वो खराब था, तो फिर पहले हस्बैंड की पूरी हिस्ट्री आ जाती. पेशेंट के से पूछ लिया आपका पहले कोई अल्ट्रासाउंड हुआ है या फिर आपका पहले कोई हार्मोनल प्रोफाइल से रिलेटेड कोई बात हुई है या फिर हस्बैंड के कोई टेस्ट या फिर कोई ट्यूबों के टेस्ट में मसला है, तो जो मसला उसने कहा, उसने फॉर एग्जाम्पल कहा कि हार्मोनल प्रोफाइल ठीक नहीं है या अल्ट्रासाउंड ठीक नहीं है जैसे कि इस केस में, तो फिर आपने पहले पूरा फाइब्रॉइड को ही इलैबोरेट करना है कि क्या HMB थी, क्या मैस था, कैसे पता चला फाइब्रॉइड का और वो सारा कुछ. उसके बाद सेकेंड नंबर पे फिर आपने उसकी नॉर्मल मेंस्ट्रुअल हिस्ट्री और बाकी हेड टू टो जिसे हम कहते हैं सारा इनफर्टिलिटी की हिस्ट्री हम लेते होते हैं, और फिर एंड पे जाके हमने उसकी ट्यूबल हिस्ट्री थोड़ी सी क्विकली ले लेनी है, और फिर हमने हस्बैंड सेमेन एनालिसिस. तो बेशक शी इज अ नॉन केस ऑफ फाइब्रॉइड यूट्रस, लेकिन बाकी सारे सेगमेंट्स हिस्ट्री के पूरे करने हैं. हाउएवर इसका सिर्फ सीक्वेंस चेंज हो जाएगा. अगर वो पेशेंट है नॉन केस ऑफ एजोस्पर्मिया या ओलिगोस्पर्मिया, तो फिर पहले मेल की हिस्ट्री आ जाएगी. अगर वो नॉन केस है, फॉर एग्जाम्पल शी इज गिविंग अ हिस्ट्री ऑफ एमेनोरिया और मे बी एस्ट्रोमेन और समथिंग, तो फिर पहले उसकी हिस्ट्री आएगी. बट इट डज नॉट मीन कि उसकी अदरवाइज बाकी हेड टू टो हिस्ट्री मिस कर देनी है या उसके हस्बैंड की हिस्ट्री मेंशन नहीं करनी. तो ये इतनी शॉर्ट हिस्ट्री नहीं है, इट हैज टू बी कंप्लीट एंड एलैबोरेटेड, क्योंकि हिस्ट्री से तो पता चलेगा कि हमने इन्वेस्टिगेशन क्या करनी है और वी कैन काउंसल पेशेंट इन अ बेटर वे. और सेकेंडली ये कि हम
उसके इन्वेस्टिगेशंस अकॉर्डिंगली ऑर्डर कर सकते हैं. सो इस वजह से हिस्ट्री हिस्ट्री में ये नहीं होता कि एज इज अ नोन केस ऑफ दिस थिंग, सो हम बाकी के सेगमेंट सारे मिस कर रहे हैं हिस्ट्री के. सो इस इनफर्टिलिटी के अंदर यही वाले सेगमेंट्स पूरे होंगे. फिर आगे बात सिम्टम्स भी नहीं पूछे ना, क्योंकि ये फाइब्रॉइड था तो यूरिनरी एंड बाउल कंप्लेंट्स भी मैंने नहीं पूछे. मैस है एग्जैक्टली जैसे मैस है पूरा, तो आपने पूरे मैस की हिस्ट्री भी तो लेनी है ना. ठीक है. अच्छा उसके बाद आप एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन वाज गुड, लेकिन जब जहां पे हमारा एग्जामिनेशन आया विच इज द एब्डोमिनल एग्जामिनेशन एंड द पेल्विक एग्जामिनेशन, इट वाज एब्सोल्युटली इनकम्प्लीट. ऐसे क्विकली कवर करने का कोई पॉइंट ही नहीं बनता. जब तक आप उसका अगर एब्डोमेन पे कर रहे हो तो आप कैसे मिस कर सकते हो. अगर अल्ट्रासाउंड पे आपको सिनेरियो में दे दिया गया है कि शी हैज गॉट दीज थिंग्स दीज थ्री फाइब्रॉइड्स एटलीस्ट, तो यू नेवर नो क्योंकि कितने बड़े बड़े फाइब्रॉइड्स हैं. तो एब्डोमेन पे मैस तो देखो, मैस का ओरिजिन देखो, यूट्रस से आ रहा है, लोअर लिमिट रीचेबल है कि नहीं रीचेबल. अगर नहीं रीचेबल तो उसकी फंडल हाइट और वो सारा कुछ देख के फिर उसकी कंसिस्टेंसी टेंडरनेस मोबिलिटी और वो सारा देखोगे उसके, और एनी एनी साइंस ऑफ फ्लूइड प्रेजेंस ऑफ एनी फ्लूइड इन द एब्डोमेन भी रूल आउट करोगे. उसके बाद आप इन्वेस्टिगेट फिर पेल्विक एग्जामिनेशन. पेल्विक एग्जामिनेशन में आप सारा कुछ बोलो ना, पल्वा वजाइना स्पेकुलम एग्जामिनेशन एंड देन द पैप स्मेयर एंड देन यू डू द बाय मैनुअल टू नॉट टू जस्ट. वो तो आपने बाय मैनुअल किसी भी गायनी के एग्जामिन के गायनी के पेशेंट का बोल दिया विच वॉज वेरी गुड. यू डिड नॉट मिस एनी पॉइंट रिलेटेड टू द यूट्रस इन स्पेसिफिक, बट आपने फाइब्रॉइड से रिलेटेड तो कोई बात ही नहीं की. सो इस तरीके से करना है. अच्छा फिर अब इन्वेस्टिगेशन में गुड. इन्वेस्टिगेशन में आई डोंट नो, कुछ लोग कहते हैं अगर एसिम्टोमेटिक या थायराइड मांगने की जरूरत नहीं है. दे आर डिफरेंट गाइडलाइंस डिफरेंट. उसकी राइस कहते हैं एक्सक्यूज मी नाइस कहते हैं कि ये मांगने की जरूरत नहीं है TSH. बाकी जो ACOG और एशरे वगैरह वो कहते हैं मांग लो. तो वो थायराइड का आप अगर मांगते हो तो आप लोगों का प्रोटोकॉल है डिपार्टमेंट का, तो जरूर मांग लो. जी किसी ने कुछ और पूछना है और या ऐड करना है. ठीक है ओके. सो अब हम मैनेजमेंट की बात कर लेते हैं क्विकली. इसकी मैनेजमेंट कर लेंगे उसके बाद बाकी के सिनेरियोस भी फाइब्रॉइड के कर लेंगे. अच्छा तो मरियम आप हाउ विल यू मैनेज दिस पेशेंट. मैडम आप इसका मुझे फाइंडिंग्स अगर प्रोवाइड कर दें. ठीक है आप कहोगे फर्स्ट आई वुड लाइक टू कंप्लीट माय इन्वेस्टिगेशंस. ठीक है. अच्छा इन्वेस्टिगेशंस के अंदर ये है कि इसका बाकी तो सब कुछ ठीक है. HSG नहीं हुआ हुआ, ट्यूबल पेटेंसी टेस्ट नहीं हुआ हुआ और अल्ट्रासाउंड के ऊपर 3 फाइब्रॉइड्स दिए हुए 5 × 3 cm एंटीरियर और 2 × 3 cm पोस्टीरियर और 4 × 5 cm ये भी पोस्टीरियर है. सो हाउ विल यू प्रोसीड नाउ. ठीक है 5 × 3 वाला एंटीरियर है और 2 × 3 4 × 5 दोनों पोस्टीरियर है. जी ओके. एंड मैडम रिगार्डिंग हर इन्वेस्टिगेशन HP वगैरह सब बाकी सब ठीक है. HP इसकी CBC में HB इज 10 ग्राम्स पर डेसीलीटर, बाकी प्लेटलेट्स नॉर्मल है, सब कुछ ठीक है. ठीक है. सो आफ्टर कंप्लीटिंग माय मिसिंग इन्वेस्टिगेशन आई विल काउंसिल माय पेशेंट रिगार्डिंग द डायग्नोसिस दैट शी इज हैविंग सबफर्टिलिटी सेकेंडरी टू द फाइब्रॉइड यूट्रस एंड आई विल काउंसिल हर डिफरेंट ट्रीटमेंट ऑप्शन एज शी इज फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल करेक्ट हर एनीमिया. हर HB इज 10 g/dL. आई विल ऑप्टिमाइज हर HB एंड आई विल काउंसिल हर डिफरेंट ऑप्शन. आई विल गिव हर द ऑप्शन ऑफ मायमेक्टमी एंड यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन विद ऑल इट्स प्रोज एंड कॉन्स. And depending upon the method which she selected, if she is willing for myomectomy, then I will tell her about the risk of the procedure with the risk of anesthesia, risk of surgery, like there can be the hemorrhage during procedure. And I will take the high risk consent from patient. I will prepare my patient for myomectomy if he is willing for that. Then after completing WHO safety checklist, and then I will shift my patient to operation theater, and I will be doing aapne start kiya I will optimize her HB. How will you do that? Madam, for I will transfuse her one unit of blood, and then
ओके इफ शी ऑप्ट आपने ऑप्टिमाइज किया था बिफोर ऑफरिंग हर मायोमेक्टमी एंड यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन, शी सेज शी वांट्स यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन, फिर भी आप करोगे ऑप्टिमाइज भी? मैडम, फॉर यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन इट इज नॉट द मतलब लॉन्ग प्रोसीजर, इट इज अ डे केयर प्रोसीजर, सो इट्स नॉट नीडेड फॉर यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन. ठीक है, क्योंकि आपने तो सबसे पहले एचबी ऑप्टिमाइज की ना पेशेंट की, बिफोर इवन ऑफरिंग हर द ट्रीटमेंट ऑप्शंस। अच्छा चलो, अगर मायोमेक्टमी है तो 10 के ऊपर पहले एक ब्लड लगाओगे? मैडम डिपेंडिंग अपॉन द पेशेंट सिचुएशन, लाइक अगर कोई इमरजेंसी प्रोसीजर हम नहीं परफॉर्म कर रहे तो फिर तो हम इसको ओरल और नहीं, पैरेंटरल डिपेंडिंग आयरन पे क्या भी द डाल होल सकते हैं. पेशेंट सिनेरियो इज इन फ्रंट ऑफ यू। मैं कोई किसी और पेशेंट की बात नहीं हो रही, द पेशेंट इज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू नो द होल सिचुएशन। इसमें आप क्या करोगे, आपने तो वो बताना है। मैडम इसको फिर मैं 1 यूनिट ऑफ ब्लड ट्रांसफ्यूज करूंगी, एचपी उसको ऑप्टिमाइज हो जाएगा, देन आई विल प्लान हर सर्जरी अकॉर्डिंगली. तो आप व्हाट डू यू थिंक इज एन इमरजेंसी इन हर केस? यस मैडम, इमरजेंसी तो नहीं है, मगर इसको मैं ओरल और पैरेंटेरल पे भी दे सकती हूँ करके तुम्हें ऑप्टिमाइज देखा, 11 हो गए ना तक. कंफ्यूज, क्योंकि आपने खुद अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मार लिया। अभी तो दूसरी कुल्हाड़ी पे मैं आई नहीं हूँ, जो यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन की बात आपने शुरू में कर दी, उस पे भी बड़ी बुरी तरह फंसोगे। देखो बात ये मरियम, वो बोलो जो डिपार्टमेंट में कर रहे हो, और वो बिल्कुल ठीक कर रहे हो, वो गाइडलाइंस का कर रहे हो। आई एम टेलिंग यू, मैं हर क्लास में कहती हूँ कि जो प्रोटोकॉल्स बने हुए ना, वो बिल्कुल ठीक बने हुए। अब देखो ये बात ये है कि 10 HB पे, 10 इज अ गुड HB फॉर सर्जरी ऑल्सो, वी डू सर्जरीज विद 10 HP। हम ब्लड चलो अरेंज कर लेते हैं, बट 10 इज अ गुड HP, व्हाट डू यू से? यस मैम, एग्जाम में भी मैं मुझे यही कंफ्यूजन होती है मैडम ये. 10 पे ब्लड लगाते हुए बहुत ज्यादा गिल्टी फील होना चाहिए, क्योंकि एक एक पेशेंट है वो 10 HP के साथ आपके वार्ड में बैठी है और आप उसे ब्लड लगा रहे हो। आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाई। ठीक है, यू नेवर, आपने आज तक जिंदगी में डिपार्टमेंट में 10 HB पे ब्लड लगाया? मुझे ये बताओ। नहीं मैडम, इसकी तो इमरजेंसी भी कोई नहीं है अभी. इमरजेंसी की आप जान छोड़ दो, इमरजेंसी की तो बात ही नहीं है ना, वो तो आप इस वक्त उसकी बात मुझे वैसे बताओ। 10 HB पे, चलो इमरजेंसी भी हो तो 10 HB पे आपने आज तक ब्लड लगाया किसी पेशेंट को? नहीं मैडम, अरेंज करके रखते थे बट लगाया नहीं. हाँ वो मतलब जहां मर्जी चले जाओ, आई डोंट नो किस सिटी से आप हो या क्या हो, बट एनीवेयर आई नो कि इस वक्त हमारे सारे अस्पतालों में सही बहुत सही प्रोटोकॉल्स हैं। इसलिए जहां फंस जाओ एग्जाम में, मेरी ये टिप याद रखनी है कि आपने वो बोल देना है जो आप वार्ड में कर रहे हो। ठीक है, तो 10 HB पे ब्लड नहीं लगाया जाता। पेशेंट एक गायनेकोलॉजिकल पेशेंट सब फर्टिलिटी की 10 HB के साथ आ गया, ब्लड लगा रहे हो पहली लाइन में, यानी मैनेजमेंट आप कर रहे हो, तो मतलब उसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं पीछे, फिर तो कोई बात करने वाली नहीं बची ना, फिर बात होती रहेगी इसी पे ही, और बाहर आके आपको लगेगा कि केस तो मेरा फाइब्रोइड का था, पर पता नहीं मेरे से एग्जामिनर कुछ और ही पूछते रहे, क्योंकि आपने स्टेटमेंट ओपनिंग स्टेटमेंट में इतना बड़ा ब्लंडर मार दिया है कि उसके बाद कोई बात करने को रह ही नहीं। ठीक है, तो इस तरह नहीं करना, यू शुड बी वेरी वेरी क्लियर। पेशेंट इज देयर विद सब फर्टिलिटी, शी इज हैविंग फाइब्रॉइड्स व्हिच इज एन इंसिडेंटल फाइंडिंग बिकॉज अल्ट्रासाउंड वाज डन फॉर सब फर्टिलिटी, और अब आप मायोमेक्टमी उसकी अगर प्लान कर रहे हो तो इनफर्टिलिटी के लिए, पहले तो आप उसे ये डिस्कस करो कि देर आर फाइब्रॉइड्स ऑन अल्ट्रासाउंड, दे आर डूइंग नथिंग टू यू, दे आर नॉट मेलिग्नेंट, नथिंग, दे नीड टू बी रिमूव्ड इफ यू वॉन्ट टू कंसीव। वॉट इफ शी डजेंट वॉन्ट टू कंसीव? तो आपकी ये क्लैरिटी कॉन्सेप्ट की पता होना एग्जामिनर को बहुत जरूरी है, कि अगर फॉर एग्जाम्पल उस पेशेंट ने कंसीव ना करना होता तो आप मायोमेक्टमी ना करते। दूसरी चीज ये कि शी इज हैविंग मल्टीपल फाइब्रॉइड्स, ओपनिंग स्टेटमेंट में ही यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन ऑफर कर देना कोई बहुत फेवरेबल बात नहीं है, बिकॉज सब फर्टिलिटी का केस जिसमें मल्टीपल फाइब्रॉइड्स हो, यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन आज तक कॉन्ट्रोवर्शियल है। मतलब इफ देयर इज अ सिंगल फाइब्रॉइड और एचएमबी का केस है, उसमें तो चलो ठीक है, आप यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन ऑफर कर सकते हो, बट सब फर्टिलिटी का केस विद मल्टीपल फाइब्रॉइड्स, उसके अंदर यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन के एक्सपेरिमेंट्स आर स्टिल कॉन्ट्रोवर्शियल। ठीक है, सो आपने पेशेंट को काउंसिल करना है कि ये यू आर हैविंग प्राइमरी सब फर्टिलिटी एंड ऑल योर इन्वेस्टिगेशन हैव बीन डन विच इंक्लूड दिस दिस एंड वन
finding is there, which is the fibroid uterus. So fibroid uterus may be the cause of your subfertility. However, tubal patency test has not been done yet. So वो tubal patency test पे हम आगे बात करते हैं, ठीक है मरियम? जी मैम. फिर आप कहोगे कि considering the this fibroid uterus and as she also wants to conceive. चलो मैंने for example married for शायद नहीं दिया था. She's married for like 8 years or so and she wants to conceive and there are fibroids. So you will say that these fibroids are big and it's better that before we go ahead with any treatment for subfertility we remove them. रिमूवल के क्या ऑप्शंस हैं वो आप दोगे. मायोमेक्टमी, मायोमेक्टमी में लैप्रोस्कोपिक वर्सेस ओपन. चलो फॉर एग्जांपल आपने ओपन किया, यू शुड बी वेरी क्लियर कि आप ओपन क्यों कह रहे हो, वो भी मैं बताती हूँ. अगर ओपन है तो ओपन में फिर आप उसको बताओगे कि आप क्या क्या करोगे. यू वेदर यू विल डू द पेटेंसी टेस्ट ऑल्सो, वट एल्स यू विल लुक फॉर, और फिर आप कैसे प्रोसीड करोगे, वो फिर थिएटर में जाके बात स्टार्ट हो जाएगी. ठीक है, तो आपने जब पेशेंट को बिठा के काउंसिल करना है तो पेशेंट को क्या क्या बातें देखो उस वक्त आप एक ह्यूमन नेचर का देखो ना, कि वो आपके क्लिनिक पे पेशेंट बैठी हुई है और आपने उसको अब इसी पेशेंट को काउंसिल करना है तो व्हाट शी वांट्स टू नो, एक तो ये कि अल्ट्रासाउंड पे फाइब्रॉइड्स आ गए ये क्या है और इसका अब क्या होना है, दूसरा ये कि इसका फर्टिलिटी से क्या रिलेशन है, तीसरा ये कि ट्रीटमेंट क्या, इफ मायोमेक्टमी तो मायोमेक्टमी बिकॉज इट्स सच अ मेजर प्रोसीजर तो उसका फायदा उसको क्या होगा, राइट उस प्रोसीजर का उसको क्या फायदा होगा. आप जब तक अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट, जब एग्जामिनर ने कहा कि हाउ विल यू मैनेज योर पेशेंट और आपने अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी की, जब तक आप अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट में पेशेंट के एक्सपेक्टेड सवालात के जवाब नहीं बोलोगे, बात एग्जामिनर आगे लेकर नहीं जा सकता. ठीक है, और अगर उसी ओपनिंग स्टेटमेंट में कोई ब्लंडर मार दिया तो बात आगे जाएगी ही नहीं, क्योंकि बात वहीं खत्म होगी. ओके, सो मतलब अगर अगर आप ओपनिंग स्टेटमेंट में 10 HB पे ब्लड लगा दोगे सबफर्टिलिटी के पेशेंट को, तो फिर एग्जामिनर डजंट इवन वांट टू नो दैट हाउ आर यू डूइंग मायोमेक्टमी. ठीक है, तो इस वजह से शुरू से ही आपकी आपको काउंसलिंग तब बेहतर होगी पेशेंट को बताने में जब आपको खुद पता होगा कि आप एक तो क्या करने जा रहे हो, कैसे करने जा रहे हो, उसका पेशेंट को क्या फायदा होगा. राइट, किसी ने कहा व्हाट इज द रोल ऑफ एंडोमेट्रियल बायोप्सी इन अ पेशेंट विद फाइब्रॉइड. देखो मेरी बात सुनो, फाइब्रॉइड का पेशेंट है, ब्लीडिंग का मसला उसको है नहीं, शी इज ओनली 32 years ऑफ एज, शी इज अ यंग पेशेंट, उसके अंदर एंडोमेट्रियल बायोप्सी किस लिए कर रहे हो. एंडोमेट्रियल बायोप्सी आप एंडोमेट्रियल सीए के लिए करना चाह रहे हो ना कि टाइप 1 CA. टाइप 1 CA जो होता है, ठीक है, आई अंडरस्टैंड कि क्वेश्चन की बेस क्या बनी. क्वेश्चन की बेस ये बनी कि जिस फीमेल के अंदर, जिस पेशेंट में फाइब्रॉइड्स बन रहे हैं, उसमें टेंडेंसी है टुवर्ड्स एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया आल्सो, बिकॉज़ द सेम फैक्टर, वही फैक्टर जो फाइब्रॉइड को करते हैं वही ओवरलैप करते हैं विद एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया. लेकिन इसके अंदर आप लेकिन एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया अकर्स आफ्टर 40-45 years ऑफ एज. नंबर टू ये के There is no, ना तो वो ब्लीडिंग कर रहा है ना वो कुछ कर रहा है, ये तो सिंपल बीनाइन फाइब्रॉइड्स है. हर फाइब्रॉइड के पेशेंट में आप एंडोमेट्रियल बायोप्सी नहीं करोगे. लेस देन, पहले तो 40 का करते थे, अब तो 45 से कम का है. लेस देन 45 में आप किसी में भी एंडोमेट्रियल बायोप्सी बेशक ना करो, एक्सेप्ट के पेशेंट इज हैविंग हाई रिस्क फॉर फॉर द एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया, मे बी शी इज हैविंग PCO ऑलरेडी. अगर कोई बहुत ही ओबीस पेशेंट है और उसको इनफ्रीक्वेंट साइकिल्स हैं या उसके स्कैन पे एंडोमेट्रियल थिकनेस ज्यादा आई है, तो चलो फिर तो आप 35 पे भी कर दो, बट दैट्स अ रेयर केस. ठीक है, तो उसमें नहीं करोगे. ठीक है मरियम, तो आपने इस तरीके से आपने मैनेज करना है. अब दोबारा से एक दफा काउंसलिंग बोलो. ठीक है, After completing my missing investigation, I will counsel my patient that she is having primary subfertility, most probably secondary to fibroid. I will counsel her that all investigations have been done which are normal, but on ultrasound she is having fibroid. That might be the cause of her infertility, but HST has tubal patency test has not yet been done. So I will plan to do that. And but considering her fibroid as a cause of infertility, I will tell her and discuss with her the option of myomectomy. And then I will tell her the option roots of myomectomy that can be by laparoscopy and open myomectomy by explaining all the risk and benefit. And I will tell her that success rate is 50-60% after the surgery. And then after the surgery, I will
be telling her about enhanced recovery program and post-op monitoring and then follow-up. Not bad. Achha, dekho, agar, for example, you do HSG of the patient, tubes patent aa jati hai before myomectomy, phir kya karoge? Isi patient. मैडम अगर बिफोर प्रोसीजर पैटर्न है ट्यूब तो फिर हम आफ्टर प्रोसीजर भी हम करके देखेंगे कि प्रोसीजर की कॉम्प्लिकेशन से. मैंने कहा पेशेंट आई है आपके पास क्लिनिक पे, आपने उसके ये टेस्ट जो हमने भी बात कर ली किए थे, एचएसजी भी आपने उसका कर लिया, अभी अभी प्रोसीजर का डेट डिसाइड नहीं हुआ. यू हैव नॉट डिसाइडेड कि मायोमेक्टमी किस दिन करनी है, बट एचएसजी पे ट्यूब्स पेटेंट है, फिर क्या करोगे? I can put her on treatment ovulation induction. अच्छा, नबीला ने क्या कहना? जरूरी नहीं है कि ट्यूब्स की वजह से. मैम, can you hear me? जी जी. मैम, जरूरी नहीं है कि ट्यूब की वजह से ही उसकी सब फर्टिलिटी वो ओरियो हो सकता है, सब म्यूकोजल कोई फाइब्रॉइड पड़ा हो जिससे exactly. उसकी इम्प्लांटेशन में. गुड. मारिया ने क्या कहना? तो, मैम, इसमें अल्ट्रासाउंड पे इसकी कितना कैविटी डिस्टॉर्ट हो रही है, ये भी इम्पोर्टेंट है. वेरी गुड. सो मरियम, आपका जवाब भी बिल्कुल ठीक था. आपने कहा कि कहाँ गई मरियम? आई थिंक मरियम का शायद डिस्कनेक्ट तो नहीं हो गया. अच्छा, हाँ मरियम, योर आंसर वाज आल्सो राइट कि आपने कहा कि आई विल गिव हर ट्रायल ऑफ ओवुलेशन इंडक्शन. लेकिन ये बात करने से पहले आप कहोगे कि आई वुड लाइक टू लोकेट द फाइब्रॉइड. जब आप अल्ट्रासाउंड की हमने बात की थी, मैंने आपको अल्ट्रासाउंड पे सिर्फ फाइब्रॉइड्स के साइजेस दे दिए और लोकेशन दे दिए. ये तो दिया ही नहीं कि वो सबसे रोजल है या इंट्राम्यूरल है या वो एंडोमेट्रियम को डिस्टॉर्ट कर रहे हैं या नहीं. ठीक है, एक चीज ये. दूसरी चीज ये कि पहले पेशेंट ने कितनी ओवुलेशन इंडक्शन ले ली हुई है, राइट, प्रीवियसली. ये दो तीन चीजें, क्योंकि आपने हिस्ट्री में भी डिटेल में पूछना था. सो अगर मैंने फिर भी आपसे इस टाइम पे ये क्वेश्चन कर दिया कि व्हाट इफ हर एचएसजी वाज नॉर्मल, तो आप कहोगे कि आई वुड लाइक टू सी द लोकेशन ऑफ फाइब्रॉइड एग्जैक्टली एंड इट्स एंडोमेट्रियल इन्वॉल्वमेंट, नंबर वन. नंबर टू, आई वुड आल्सो, फॉर एग्जांपल, इफ दीज आर नॉट इंडेंटिंग द कैविटी, देन आई वुड लाइक टू नो दैट हाउ मेनी साइकिल्स शी हैज ऑलरेडी टेकन फॉर द ओवुलेशन इंडक्शन. इसका फायदा क्या है? इसका फायदा यह है कि नंबर वन तो ये कि अगर वो कैविटी को इंडेंट करें फिर तो बेशक ट्यूब्स पेटेंट है, मायोमेक्टमी होगी. नंबर टू ये कि अगर वो कैविटी को इंडेंट नहीं कर रहे लेकिन वो पेशेंट 6 ओवुलेशन इंडक्शंस पहले काफी ले चुकी भी है और वो कंसीव नहीं उसने किया, तो इट मीन्स कि अब आपने ट्यूबल पेटेंसी तो कर ली है लेकिन अब IUI करना होगा या कुछ आगे फर्दर करना होगा ART से रिलेटेड, तो उससे पहले भी मायोमेक्टमी करनी होगी. So the decision of myomectomy also depends, especially after tubes are patent on HSG, ke how are these fibroids affecting the endometrium. Number two, what treatment patient has already taken. Ji Nabila. What if the fibroid is subserosal? और वो ovulation induction ले चुकी है, सब कुछ tubal potency ठीक है, सब कुछ. Even then. आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है. इवन देन बिफोर प्रोसीडिंग फॉर ART, स्पेशली फाइब्रॉइड्स जो है वो एक 5 सेंटीमीटर का, एक 4 सेंटीमीटर का और एक 2-3 सेंटीमीटर का. सो इवन देन इट्स बेटर दैट वी गो फॉर दिस. कहते ही है कुछ जगहों पर लिखा हुआ है कि ओवरऑल अगर सारे फाइब्रॉइड्स का साइज मिला के 4 सेंटीमीटर से बड़ा बन रहा हो तो दीज इफेक्ट माइमेट्रियम एंड ओवरऑल ब्लड सप्लाई ऑफ द ऑफ दिस थिंग ऑफ द यूट्रस और प्रोलॉन्ग सब फर्टिलिटी और ART से पहले इट्स बेटर के उसको रिमूव कर दिया जाए और उसके बाद, क्योंकि इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है. अल्ट्रासाउंड पे तो सबसे रोजल आ जाएंगे, अल्ट्रासाउंड पे तो 2 या 3 होंगे, स्पेशली इस पेशेंट में भी जो मैंने भी दिया सिनेरियो आपको. लेकिन इंट्रा ऑपरेटिवली वी ऑल नो कहीं ज्यादा निकलते हैं. ठीक है, सो बिफोर ART इट्स बेटर इफ वी गो फॉर मायोमेक्टमी, स्पेशली इफ दे आर नॉट वेरी स्मॉल. अच्छा ठीक है मरियम, अब आप आगे चलें. सो काउंसलिंग ओवरऑल आपने अच्छी बता दी. सो हाउ विल यू प्रिपेयर हर फॉर मायोमेक्टमी एंड हाउ विल यू परफॉर्म द प्रोसीजर?
मैडम आफ्टर केयरफुल सिलेक्शन ऑफ माय पेशेंट आई विल आफ्टर कंप्लीटिंग डब्ल्यूएचओ सेफ्टी चेक लिस्ट माय पेशेंट वंस इन ऑपरेशन थिएटर आई विल केयरफुली लोकेट द नंबर साइट एंड साइज साइट एंड नंबर राइट. देखो मेरी बात सुनो, आपकी एक हैबिट है विच यू नीड टू चेंज. आप एक ओवरऑल बोलते हो किसी भी मरीज से रिलेटेड बात. यहाँ किसी भी रिलेटेड बात नहीं हो रही है. जैसे आपने हिस्ट्री बोली किसी की भी, आपने एग्जामिनेशन बोल दिया किसी का भी. यहाँ तो टॉक अबाउट दिस पेशेंट. आपने कहा आफ्टर पता नहीं क्या चेकलिस्ट ऑफ WHO पता नहीं क्या ही है. इट्स नॉट लाइक दैट. टॉक अबाउट दिस पेशेंट. क्या चेकलिस्ट, क्या ब्लड अरेंज करोगे नहीं करोगे, मतलब क्या अरेंजमेंट आप कर रहे हो उसके लिए. यू कैन नॉट टॉक हवा में. अगर आप बात एग्जाम में करोगे ना तो यू कैन नेवर पास. मतलब आप ऐसे कैसे कह सकते हो कि जो मैं हर मरीज में करती हूँ वो इसमें कर रही हूँ. नहीं, इसमें कुछ खास भी तो करोगी ना, बिकॉज शी इज अ डिफरेंट इंडिविजुअल. इसकी टेस्ट अलग है, इसका ब्लड ग्रुप अलग है, इसकी HB अलग है, इसकी हिस्ट्री अलग है, इसकी इनफर्टिलिटी की इसका तो हर पेशेंट दूसरे से अलग है. इवन आप सेम प्रोसीजर 1000 पेशेंट्स में करोगे तो यू विल कम आउट लर्निंग अ न्यू थिंग इन ईच एंड एवरी पेशेंट, राइट. सो आप ठीक है चेकलिस्ट कर लो, लेकिन टॉक अबाउट दिस पेशेंट. आपने एग्जामिनेशन किया तो टॉक अबाउट दिस पेशेंट. शी इज हैविंग 3 फाइब्रॉइड्स ऑन स्कैन. टॉक अबाउट दिस पेशेंट. अब आप इसकी मायोमेक्टमी करने जा रहे हो. आई वॉन्ट टू हेयर समथिंग रिलेटेड टू दिस पेशेंट ओनली, नॉट अबाउट एनी अदर थिंग, राइट. चलो मरियम दोबारा बोलो प्रिपरेशन. मैडम आफ्टर प्री ऑप प्रिपरेशन ऑफ माई दिस पेशेंट आई विल शिफ्ट माई पेशेंट टू ऑपरेशन थिएटर. हाउ कैन यू टेक हर टू ऑपरेशन थिएटर विदाउट हैविंग ब्लड अरेंजमेंट. मैडम प्री ऑप प्रिपरेशन में फिर वो हो जाएगा उसका ब्लड अरेंजमेंट. देखो मैंने ये नहीं कहा कि आप अपनी स्टेटमेंट में ये बोलो कि आफ्टर प्री ऑप प्रिपरेशन ऑफ दिस पेशेंट. मैंने कहा है कि इसकी क्या प्रिपरेशन करोगे. Okay, madam, I will prepare my this patient. I will arrange blood for her. My this patient नहीं बोलना. आपके सामने क्लिनिक पे पेशेंट बैठा हुआ है, आप उसको प्रिपेयर करो, कैसे बोलोगे. I will prepare my patient by arranging the blood for her. I will take the high risk consent consisting on this. ब्लड तो हर एक में अरेंज करेंगे, कितना ब्लड अरेंज करोगे. मैडम आई विल अरेंज 2 यूनिट ऑफ ब्लड अरेंज्ड as he is having 10 HP. टू ब्लीड कराओगे, टू डोनर स्टैंड बाय करोगे. बी वेरी वेरी स्पेसिफिक. देखो जब इंशाल्लाह आपका पार्ट टू क्लियर होने, यू विल बी SR और यू विल बी योर डूइंग योर ओन क्लिनिक. आप खुद कर रहे होगे तो, या जब आप राउंड्स कर रहे होगे इंशाल्लाह आपके इर्द-गिर्द जूनियर्स खड़े होंगे. आप ये नहीं कह सकते कि 2 ब्लड अरेंज करा लो. आप एग्जैक्टली बोलोगे कि 2 पैक सेल वॉल्यूम इन हैंड या 1 डोनर स्टैंड बाय एंड 1 क्रॉस मैच या 1 डोनर स्टैंड बाय या 1 ब्लीड. या आप कहोगे कि पेशेंट टू बी शिफ्टेड टू ऑपरेशन थिएटर विद 2 पैक सेल इन हैंड. मतलब प्लीज बी वेरी स्पेसिफिक एंड रिस्पॉन्सिबल. आप अल्लाह ना करे ये पेशेंट थिएटर में जाके मर भी सकती है अगर आप हवाओं की बातें करोगे, राइट. बिकॉज वंस यू विल बी अ कंसल्टेंट हर चीज आपके ऊपर होगी. अब पेशेंट अनप्रिपेयर्ड थिएटर में जाएगा तो ऑब्वियसली क्योस पे एंड अप हो सकता है, उसके लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है. व्हेंस यू आर द कंसल्टेंट, आपके ऊपर और कोई नहीं है जो आपको कवर करेगा या आपके आपकी जगह पे बोलेगा कि 2 ब्लड लगाओ या 1-2 या वो 2. सो अपनी हैबिट जब तक अब से नहीं लगाओगे, क्योंकि एग्जाम में यही बातें नजर आएंगी कि हाउ मेच्योर यू आर, हाउ रिस्पॉन्सिबल. आप कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हो पेशेंट की लाइफ की, उसकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की. After God, patient is looking at you only. अगर आप उसकी responsibility नहीं ले रहे हो, आप हवाओं में बातें किए जा रहे हो, तो मैं बता रही हूँ वो जो seriously जो examiners पे बात आती है ना कि examiner ने हमसे हमारे केस के अलावा दुनिया की हर बात पूछ ली, वो इसलिए पूछ ली क्योंकि बात तो वहीं पहली पहली लाइन में खत्म हो गई. उसी में examiner को पता चल गया कि you are not taking responsibility of the patient at all. आप जब तक आप को हर हर चीज को एक ही, जैसे आपने इन्वेस्टिगेशन बहुत अच्छी बोली थी, आपने वो इन्वेस्टिगेशन इतनी फोकस्ड और इतने सही तरीके से बोल दी कि ना कोई मिस की, टाइम भी सेव हुआ और एवरीथिंग वाज कंप्लीट इन दैट. सिमिलरली अपनी हर हर सेगमेंट में वो चीज लाओ. चलो अब बोलो कि हाउ विल यू प्रिपेयर एंड हाउ विल यू डू द होल प्रोसीजर. जी
फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल अरेंज द ब्लड बाय वन ब्लड स्टेन बाय एंड वन क्रॉस मैच विल बी अरेंज्ड एंड आई विल टेक कंसेंट कंसिस्टिंग ऑन अबाउट द रिस्क ऑफ सर्जरी एंड रिस्क ऑफ हेमरेज एंड इंट्राऑपरेटिव ब्लड लॉस एंड डैमेज टू नियर बाय ऑर्गन्स आफ्टर टेकिंग द हाई रिस्क कंसेंट आई विल टेक द एनेस्थीसिया फिटनेस एंड आई विल शिफ्ट माई पेशेंट इन मॉर्निंग टू ऑपरेशन थिएटर एंड इन ऑपरेशन थिएटर आफ्टर इंडक्शन of anesthesia I will do examination again to confirm my finding I will do bimanual examination and to decide about my incision as well and after cleaning and draping my patient I will give fenest as the size of fibroid is not so large so I will give fenestil incision and while operating the opening the peritoneal cavity I will inspect the adnexa uterus and tubes and ovary and then I will give incision on the maximum site where the fibroid is present and I will try to excise all the fibroid through one incision and once the fibroid will be excised then I will stitch the myoma bed and I will try to not to enter into the endometrial cavity and once the fibroid has been excised I will open the I will make sure that hemostasis is secure and I will close the abdomen in reverse order and after closing the abdomen in reverse order I will then shift my patient to ward and then do vigilant monitoring good now it was a lot better lecture ke baad ab aapne kafi behtar bola so you have covered most of the things however isme ab dekho she is a case of subfertility and you are doing mammectomy what are the sensitive points you should take care about number 1 ke post operative decisions na bane ताकि उसकी ट्यूबे जो पेटेंट थी एचएसजी पे वो पेटेंट ही रहे नंबर 2 ब्लड लॉस कम से कम हो राइट सो ये अब दो जो सेंसिटिव तीन बातें हैं इनको आपने अगर तो या तो सर्जरी के दौरान ही कवर कर लो नहीं तो एग्जामिनर खुद पूछ लेगा कि हाउ विल यू मिनिमाइज द ब्लड लॉस तो क्या कहोगे मैडम टू मिनिमाइज द ब्लड लॉस आई विल यूज द टॉनिक or Bonnie's clamp and what else meticulous peritonization acha aur koi aur add karna chahe madam vasopressin very good mai vishti bataye मैम प्रीऑप में मैम जीएनआरएच यूज कर सकते हैं मैम माइजोर यूज कर सकते हैं मैम टेबलेट एंड इवन मैम ट्राइंगेशन ट्रांसामिन यूज कर सकते हैं मैम और वैसे प्रेजेंट पर एक पूछा था मैम वैसो इंट्रामायोमेंटल वैसोप्रेसिन यूज कर सकते हैं एंड देन टॉनिक इट ठीक है अच्छा देखो मेरी बात सुनो गुड महेश ने बिल्कुल ठीक बताया कंप्लीट देखो जो भी जवाब हो अगर कंप्लीट होगा तो फिर वही बात है ना कि 70% वाला जब तक आप नहीं करोगे काम तब तक फिर आगे कैसे बात चले सो द थिंग इज के यस प्री ऑप मिनिमल ब्लड लॉस स्टार्ट विद द प्री ऑप प्रिपरेशन वहां पे अगर आपने ब्लड लॉस बहुत कम करना है तो यू कैन ऑफर जीएनआरएच एनालॉग्स बट इसके प्रोज एंड कॉन्स वही बोल दो कि फायदे क्या है नुकसान क्या है ऑब्वियसली फायदा है कि ब्लड लॉस कम होगा बट नुकसान ये है कि इट हैज गॉट साइड इफेक्ट्स नंबर 2 इट इज एक्सपेंसिव नंबर 3 इट मेक्स द प्लेन of fibroid less visible and it becomes the mammectomy becomes a bit difficult because plane of cleavage jo hai wo thoda sa kharab ho jata hai fibrosis ki wajah se acha dusri cheez ye aa jati hai intraoperative ke andar yes meticulous handling aur wo sab to hai tonic bhi hai but then intramyometrial sirf vasopressin na bolo intramyometrial vasopressin jisse markedly blood loss kam hota hai theek hai aur adhesions kaise kam karoge maryam मैडम हैंडलिंग द गट विद द मॉइस्ट गाज यूजिंग मेटिकुलस पेरिटोनाइजेशन एंड एक्साइजिंग ऑल द फाइब्रॉइड थ्रू सिंगल इंसिजन एंड यूज ऑफ एथिकॉन बिल्कुल ठीक है अच्छी बात है बट इसमें हाइलुरोनिक एसिड का भी जिक्र कर दो और रिमूविंग फाइब्रॉइड विद सिंगल इंसिजन इफ पॉसिबल अगर वो इंटीरियर और फिर वो पोस्टीरियर वॉल में है तो फिर पोस्टीरियर का कैसे निकाला था आपने
मैडम वो जो एक प्रोसीजर है लाइक बोनी हुड ऑपरेशन उसके थ्रू वो पुराना हो गया यार, अब नहीं वैसे होता। एंटीरियर में आप ट्रांसवर्स इंसिजन देते हो और फाइब्रॉइड निकालते हो, पोस्टीरियर फाइब्रॉइड्स को वर्टिकल इंसिजन से निकालते हो। जो जो बोनी सूट वाला था जिसमें आप एंटीरियर से खोलते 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 कैविटी में जाते हो, फिर कैविटी को खोलते खोलते पोस्टीरियर को निकालते हो, अब वो नहीं होता। ठीक है, इंस्टेड आप पोस्टीरियर देके फिर बाद में हाइलुरोनिक एसिड भी उसको स्प्रे कर देते हो। अच्छा, दूसरी बात ये कि किसी ने दो सवाल किए आप लोगों ने चैट पे, एक क्वेश्चन किया गट प्रिपरेशन का। देखो ये गट प्रिपरेशन ना पुराने जमाने की बातें हैं, अब गट प्रिपरेशन पे टाइम नहीं वेस्ट करना इवन इफ यू आर डूइंग हिस्टेरेक्टमी, एक्सेप्ट के चलो कोई स्टेजिंग वाला प्रोसीजर है तो वो और बात है, लेकिन बिकॉज गट प्रिपरेशन इज अ वेरी डिफिकल्ट थिंग फॉर पेशेंट। 3 दिन की गट प्रिपरेशन होती है, माइमेक्टमी के लिए आप गट प्रिपरेशन के जा रहे हो, मतलब दैट्स वेरी कुछ अनबिलीवेबल सा ये सवाल था। सो किसी भी प्रोसीजर में गट प्रिपरेशन आप बोलने बैठ जाना और फिर गट प्रिपरेशन कैसे करना है और ये और वो, देयर इज नो नीड ऑफ एनी गट प्रिपरेशन। इवन अब तो निमा भी देने की जरूरत नहीं है, मतलब यू नो अब ये चीजें भी खत्म हो चुकी हुई है। सो कम आउट ऑफ दोज ओल्ड थिंग्स, एक चीज। दूसरी चीज ये, किसी ने कहा कि पेटेंसी फॉर एग्जाम्पल HSG नहीं हुआ हुआ था तो ट्यूबल पेटेंसी चेक करेंगे या नहीं, इसका क्या जवाब है? नहीं, मैंने क्वेश्चन किया, मैंने ये नहीं पूछा फर्क पड़ना है नहीं। नबीला, गिव मी द आंसर ऑफ क्वेश्चन दैट इज बीइंग आस्क्ड, विल यू डू ट्यूबल पेटेंसी टेस्ट ड्यूरिंग मायमेक्टमी इफ HSG वाज नॉट डन बिफोर? यस मैडम। यस मैम। व्हाई? यस मैडम, टेल मी व्हाई। मैम कॉजेज भी हो सकते हैं आफ्टर मायोमेक्टमी, आप डायरेक्ट ओव्यूलेशन इंडक्शन या किसी चीज पर डालने से बेहतर है, आपको पता हो, और कोई कॉज हो तो बाद में आपको ART पे जाना या वो डिसाइड करना इजी हो जाएगा। ठीक है, और कर भी सकते और नहीं भी कर सकते, दोनों चीजों को जस्टिफाई किया जा सकता है। अगर करना मैम, अगर करेंगे तो हम पेशेंट को यही बताएंगे कि एक बेसलाइन ट्यूबल स्टेटस भी हमें पता चल जाएगा, और करने से वो करेंगे भी हम बिफोर गिविंग इंसर्शन टू द यूट्रस और उसके बाद में करेंगे, और अगर नहीं करेंगे तो उसकी जस्टिफिकेशन भी ये है कि हम क्यों एक अनस्टरलाइज मटेरियल पेशेंट के ऑलरेडी कैविटी ब्रीच होने का भी खतरा होता है डालें पेशेंट के अंदर, क्योंकि हमें 3 महीने बाद वैसे भी ट्यूबल पेटेंसी से चेक करनी ही है, तो हम पेशेंट को इस तरह से भी जस्टिफाई कर सकते हैं कि वी कैन डू इट लेटर एंड आई डोंट वांट टू मेक द पेशेंट अनस्टरलाइज और द कैविटी अनस्टरलाइज। वेरी गुड, सो मारिया का जवाब बिल्कुल ठीक है। मैं क्विकली आपको बता भी देती हूँ, थोड़ा क्लैरिटी से आवाज थोड़ी कट के आ रही थी। सो बोथ आंसर्स आर करेक्ट, अगर आप वार्ड में करते हो वो भी ठीक है तो बोल दो करूंगी, अगर वार्ड में नहीं करते तो बोल दो नहीं करूंगा, क्योंकि यू नो बोथ वेज इट्स राइट एंड इट्स जस्टिफाइबल। अगर आप करते हो तो उसमें यस वी विल गेट टू नो अबाउट द स्टेटस ऑफ द ट्यूब्स, ठीक है, और नंबर टू ये कि इफ यू एंड अप इन ओपनिंग द कैविटी या यू आर यूजिंग द ब्लू डाई, आपको वो क्लैरिटी से पता चल जाता है कि इफ यू हैव ओपन द कैविटी और नॉट। अगर आप नहीं करते हो तो उसमें आप ये कह सकते हो कि आई एम डूइंग मायमेक्टमी आफ्टर 3 months ऑफ द प्रोसीजर, इन एनी केस आई एम गोइंग टू गेट द ट्यूब्स चेक, बिकॉज बिफोर गोइंग अहेड विद ART और विद एनी अदर विद ओवुलेशन इंडक्शन और एनीथिंग, ऑब्वियसली आई शुड बी वेरी वेरी मच श्योर दैट द ट्यूब्स आर पेटेंट, क्योंकि इवन अगर आप इंट्राऑपरेटिवली भी ट्यूब्स चेक कर रहे हो तो देर आर चांसेस कि आफ्टर मायमेक्टमी ट्यूब्स आर मे गेट ब्लॉक, सो बिफोर गोइंग अहेड विद फर्दर ट्रीटमेंट विद द फॉर सब फर्टिलिटी इट्स बेटर टू चेक द ट्यूब्स। सो अगर आप नहीं कर रहे हो तो भी आप इस तरह जस्टिफाई कर सकते हो कि बाद में मैंने करनी है, क्योंकि प्रोसीजर जो भी आगे करना है उससे पहले क्लैरिटी जरूरी है, तो वो दोनों चीजें आप जस्टिफाई कर सकते हो। अच्छा, दूसरी चीज ये कि कहाँ गई मरियम? मरियम सर्जरी हो गई, वेरी गुड, एवरीथिंग वॉज फाइन, अब आप पोस्ट ऑपरेटिवली कैसे पेशेंट की मैनेज करोगे सब फर्टिलिटी क्विकली? Madam, after 3 months, I will do HSG tubal patency test, and if it is normal, I will be putting my patient on ovulation induction. Madam, when will you allow her to get pregnant after procedure? Arya, when will you allow her to get pregnant after the procedure? Madam, after three to six months. 3 or 6 months पेशेंट आपके पास सामने बैठे कहेगी कि 3 महीने मैंने कॉन्ट्रासेप्शन करनी है या 6 महीने, हाउ कैन यू, आप उसको हैपेजर्ड जवाब नहीं दे सकते हो, वो मरीज सिर्फ अब आपको देख रहा है अल्लाह के बाद, आप उसे कहोगे 3 to 6 months, मतलब इट्स नॉट इजी फॉर अ सब फर्टिलिटी पेशेंट टू प्रैक्टिस कॉन्ट्रासेप्शन।
अपने आंसर्स को फोकस्ड और क्लियर बनाओ. योर ऑल योर आंसर्स आर करेक्ट. इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपको बातें पता है और आपकी कोई भी बात बीच में गलत नहीं होती, लेकिन आप बताते नहीं ठीक. इसलिए मैं बार बार उस चीज को एलाबरेट कर रही हूँ. इफ आई हैव आस्क्ड योर क्वेश्चन के आप व्हेन विल यू अलाउ हर टू गेट प्रेग्नेंट और व्हेन विल यू अलाउ हर टू स्टार्ट ट्राइंग टू कंसीव, वो क्या होगा? Madam, I will tell her to do contraception until 3 months, and after 3 months, after I will allow her to conceive. I will give her ovulation induction. Why not 6 months? Madam, three months. 6 months are required for complete healing of scar, at least. Cavity open hoegi to 6 months. Cavity nahi open hoi to 3 months. ठीक है? ये बात याद रख लो ना. इंट्रोपरेटिवली अगर एंडोमेट्रियल कैविटी ओपन हुई है तो यू विल गिव हर 6 months फॉर द रिकवरी एंड हीलिंग ऑफ द यू नो एंड यूट्रस, ताकि कल को अगर वो प्रेग्नेंट होती है तो रप्चर यूट्रस ना हो. यही बात है ना? ठीक है, ओके. सो ठीक है, सो 3 months इसमें कैविटी नहीं ओपन हुई, तो 3 months के बाद क्या करना है? आपने HSG किया, गुड. आई विल पुट हर ऑन ओव्यूलेशन इंडक्शन आफ्टर HSG. वेरी गुड. और नॉर्मली वाइवे में कोशिश करो कि 3 months के बाद या तो उसे नेचुरली करा दो कंसीव या उसको ओव्यूलेशन इंडक्शन में करा दो, बिकॉज देन ताकि वो खुशी खुशी यू नो वाइवा भी खत्म हो. अदरवाइज ये कि यस यू कैन टॉक अबाउट IUI और वो सारा कुछ तो, बट अगर आपका यहाँ तक केस अच्छा हुआ है तो आई थिंक आगे भी इट विल गो ऑल राइट, सो नॉट बैड. सो यस मरियम, यू वर गुड इन अ वे कि आपकी नॉलेज तो पूरी है और आपके आपको पॉइंट्स भी पता है. सिर्फ अपने आप को थोड़ा सा और मेच्योर तरीके से जवाब देना है. और इट्स नॉट अबाउट कि आपने घर बैठ के हर पेशेंट की जो तैयारी की है वो क्या है. आपने तो उस वक्त जैसे हम क्लिनिक पे बैठे होते हैं, हम क्लिनिक पे बैठ के हर मरीज की बात नहीं कर सकते उस पेशेंट के साथ. हमने उसकी बात करनी है ना कि उसके साथ हमने अब क्या करना है. सो अब आपको सिर्फ उस चीज की प्रैक्टिस करनी है कि आपने जवाब कैसे देना है. योर ओपनिंग स्टेटमेंट मीन्स अ लॉट. उसमें बड़ा ब्लंडर नहीं मारना, राइट? सो आई थिंक मोर लेस थिंग्स वर ऑल राइट. माइमेक्टमी आप लोगों को पता है स्टेप्स और वो सारा कुछ. क्विकली अगर ये मायोमेक्टमी विद सफर्टिलिटी का था तो अब अगर हम क्विकली कर लें मायोमेक्टमी के अदर सिनेरियोस तो क्या ख्याल है? कर लें फिर जल्दी से 5-5 मिनट लगा के. एक्सक्यूज मी मैम, एक क्वेश्चन पूछ रहे. जी सर. मैम एक पेशेंट है 38 इयर्स ओल्ड, नली पेरिस है, अनमैरिड है, नॉन डायबिटिक फॉर 2 इयर्स और फाइब्रॉइड है 5x6 cm पोस्टीरियर वॉल फाइब्रॉइड विद HMB प्रेजेंट किए 6 मंथ्स के लिए लास्ट 6 मंथ्स से और वो क्लॉट्स पास करी है 6 मंथ्स में, इसने सिर्फ ट्रांसामिन और पॉन्सट्रांसपोर्ट लिए है और अब उसने HB जो ड्रॉप किए वो 7 HB था. तो मैम इसकी मैनेजमेंट आफ्टर कंप्लीटिंग हर वर्कअप और ऑप्टिमाइजिंग हर ब्लड शुगर लेवल और एंड रेज हर HB, मतलब मैम इस पेशेंट में ब्लड ट्रांसफ्यूजन मतलब मैम इसका तो होगा. गुड, अच्छा ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया साइमन ने. मैं बताती हूँ, देखो अब ये पेशेंट है, इसको HMB भी है और इसको एनीमिया भी है और इसकी सर्जरी भी प्लान करनी है. तो ऑब्वियसली नेक्स्ट पीरियड के साइकिल से पहले पहले हमने इसकी HP ठीक करनी है और इसकी सर्जरी कर देनी है. इंस्टेड के अभी हम ब्लड लगाते रहे, फिर हम IV आयरन लगाए, फिर हम 2 हफ्ता वेट करें कि IV आयरन से ब्लड बढ़े HB और इतनी देर में अगले पीरियड आ जाए और सारा ब्लड फिर लॉस हो जाए. सो अगर पेशेंट HMB के साथ एंड यू आर प्लानिंग हर सर्जरी, सो क्विकली रिकवर हर HP and before her next periods get the surgery done before, इससे पहले के उसका next menstrual cycle में सारा blood loss हो जाए, ठीक है ना? जी मैम. मैम तो इसको मतलब अभी वो bleed कर रही है, एक तो हम transfusion करेंगे और साथ में इसको नीचे में हम transamine वगैरह देंगे कि वो bleed उसका stop. You can give transamine, you can give pramlet, obviously pregnancy test वगैरह सारा rule out करके you can give transamine and pramlet, meanwhile transfuse blood and arrange her surgery. मैम at least 3 bloods तो transfuse करेंगे 7 HB है ना और 2 इनफ्यूजन करनी है. आपने 2 blood पहले करने, उसके बाद आपने HB repeat करानी है और फिर फैसला करना है क्या करना. ओके मैम, थैंक यू. ठीक है, सो क्विकली अब फाइब्रॉइड के बाकी सिनेरियोस कर लेते हैं. एक बहुत अच्छा सा है, मैंने मिसाल ही करा दिया HMB वाला. सो इफ फॉर एग्जांपल इफ अ पेशेंट इज 45 इयर्स ऑफ एज एंड शी इज हैविंग मल्टीपल फाइब्रॉइड्स एंड शी हैज कम विद HMB, उसकी क्विकली मैनेजमेंट को बोल दें. फैमिली इज कंप्लीट, TH करेंगे ना मैडम? ऐसे नहीं बोलना ना, अपने हर स्टेटमेंट को बोलने की प्रैक्टिस करें ताकि एग्जाम में खुद ब खुद ही वो स्टेटमेंट्स निकलेंगे.
मैम इसमें बताएंगे कि आई विल काउंसिल माय पेशेंट अबाउट द कंडीशन दैट शी इज 45 इयर्स ऑफ एज एंड आई विल एड्रेस द पेशेंट विशेस आइदर शी वांट द डेफिनेटिव मैनेजमेंट और द कंजर्वेटिव मैनेजमेंट देन माय एम ऑफ मैनेजमेंट विल बी टू प्रोवाइड द सिम्टोमेटिक रिलीफ ऑफ द पेशेंट बट द डेफिनेटिव मैनेजमेंट विल बी टू इफ हर फैमिली इज कंप्लीट टू गो फॉर हिस्टेरेक्टोमी if her family is not complete or if she wants the further conservative management then we will go for the conservative management okay dekho baat ye hai ki she is 45 chalo agar wo family chahti bhi hai to fir pehle aap uska jawab hona chahiye ki main usko amh karungi agar to bilkul koi chance hi nahi hai to fir acha if a patient is 35 she is having fibroids hmb and her family is complete usme kya karoge मैडम एज द हिस्ट्री इन द हिस्टेरेक्टमी देयर आर चांसेस ऑफ डिक्रीज ओवेरियन ब्लड सप्लाई सो आई विल अवॉइड हिस्टेरेक्टमी ऑप्शंस पूछी हैं आप 1 2 3 मुझे ऑप्शंस बताओ पेशेंट पेशेंट को अपने ऑप्शंस बतानी है मैम यूट्राइन आरटी एम्बोलाइजेशन और माइमेक्टमी ठीक है नॉट बैड और सुंदर क्या अच्छा कह रही थी मैडम उसमें भी हम इसको मैडम कंजर्वेटिव को ऑप्शन देंगे और उसमें बोलो ना नहीं देखो सुंदर आप इस सर एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हो पिछले भी सिनेरियो में आप व्हाट इज कंजर्वेटिव मैनेजमेंट इन फाइब्रॉइड मैडम मायोमेक्टमी एंड यूट्राइन कंजर्विंग सर्जरी बोलो कंजर्वेटिव मैनेजमेंट नहीं कहते उसको कंजर्वेटिव मैनेजमेंट का मतलब है मेडिकल ट्रीटमेंट उसका मतलब है कि आप कोई इंटरवेंशन नहीं कर रहे आप बोलो यूट्राइन कंजर्विंग सर्जरी वर्सेस हिस्टेरेक्टमी ठीक है आपकी टर्म्स आप ठीक यूज नहीं कर रहे हो आपने पहले भी जब बोला कंजर्वेटिव वर्सेस डेफिनेटिव ठीक है मुझे समझ आ गई थी आप क्या कह रहे हो बट वो क्योंकि देर इज नो मेडिकल ट्रीटमेंट फॉर फाइब्रॉइड सो आप कंजर्वेटिव ना बोलो आपको यूट्राइन कंजर्विंग सर्जरी राइट देखो मेरी बात सुनो साहब मैंने बेबीज की जवाब दिया पेशेंट 35 ईयर्स की है She is having multiple fibroids. Her family is complete. मैं तो number one पे hysterectomy कहूंगी इसको क्यों fibroids मैंने निकाल दिया चार साल बाद फिर वो fibroid के साथ आ जाएगी फिर surgery फिर myomectomy करोगे because अभी तो वो 39 की है चार साल बाद फिर वो fibroids के साथ आ जाएगी अब दो myomectomies हो चुकी हैं तो क्या अब करोगे hysterectomy सो बी वेरी वेरी क्लियर देखो आपने पेशेंट को बताना है आपने पेशेंट को ऑप्शंस देनी है आपने ठीक है आप उसे ये तो पूछोगे कि व्हाट शी वांट्स कि यूट्राइन यूट्रस बचानी है या नहीं बचानी है बट पहले अपनी भी तो राय उसे बताओ ना व्हाट यू थिंक इज गुड फॉर हर आप उसको ये बताओ कि देर इज नो मेडिकल ट्रीटमेंट फॉर फाइब्रॉइड सो दीज नीड टू बी रिमूव्ड दीज कैन बी रिमूव्ड नंबर वन वो आपका होता है जो आप चाहते आपको आपको लगता है कि उसके लिए बेस्ट है सो नंबर वन इज हिस्टेरेक्टमी एंड नंबर टू इज मायोमेक्टमी व्हाई हिस्टेरेक्टमी बिकॉज देर आर चांसेस ऑफ रिकरेंस ऑफ फाइब्रॉइड शी इज ऑलरेडी हैविंग मल्टीपल फाइब्रॉइड्स एंड देर आर मोर देन ऑलमोस्ट अराउंड लाइक 25-30% चांस ऑफ रिकरेंस विच इज नॉट वेरी वेरी स्मॉल सो शी इज ओनली 35 येट देर आर मोर 15 मोर इयर्स फॉर मेनोपॉज एंड टिल मेनोपॉज देर आर नियरली 25-30% चांस दैट शी विल हैव फाइब्रॉइड्स अगेन एंड इफ शी हैज फाइब्रॉइड अगेन देन शी विल एंड अप इन अनदर मेजर सर्जरी एंड व्हाट इफ देर आर एडिशंस लेटर ऑन एंड व्हाट इफ अ गट इंजरी अकर्स एंड एटसेट्रा एटसेट्रा सो एज फैमिली इज कंप्लीट यू विल कंजर्व द ओवरीज बट यू विल रिमूव यू कैन रिमूव द यूट्रस बट इफ पेशेंट सेज दैट शी वांट्स टू कंजर्व अ यूट्रस देन ऑप्शन इज मायोमेक्टमी वर्सेस यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन मायोमेक्टमी मैंने इसलिए पहले बोला क्योंकि मल्टीपल फाइब्रॉइड्स में भी यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन का रोल थोड़ा सा कॉन्ट्रोवर्शियल है इन अ सेंस कि वो कहते हैं कि सिंगल फाइब्रॉइड वगैरह में तो फिर भी यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन कुछ काम कर जाती है बट मल्टीपल फाइब्रॉइड्स के अंदर फाइब्रॉइड्स रह भी जाते हैं व्हेन दे वी ग्रो सो इस तरीके से आपने बात करनी है आपके कॉन्सेप्ट बहुत इवन शी इज 35 बट फैमिली इज कम्प्लीट शी कैन एंड अप Even for example, you can justify hysterectomy in a patient with fibroid in who may not have children, but she says she doesn't want to have children at all. और उसके fibroids हैं आप उसको भी hysterectomy offer कर सकते हो
क्योंकि उसने नहीं बच्चे और पैदा करने, इंस्टेड के वो बार बार मेजर सर्जरीज में से गुजरे. इट इज रियली वेरी ट्रोमेटिक एंड इट हैज गॉट वेरी हाई मॉर्बिडिटी इफ पेशेंट हैज रिकरिंग मायमेक्टमीज इन हर लाइफ. ठीक है, तो इवन अगर आपको एक यंग पेशेंट में मायमेक्टमी भी करते हो तो उसका फिर नेक्स्ट स्टेप यही होता है कि शी शुड हैव children very soon so that the family is completed as soon as possible so that if she has fibroids again so she, so hysterectomy can be done. ठीक है जी. नबीला ने हाथ खड़ा किया था बीच में. पूछना चाह रही थी अगर कोई perimenopausal patient है उसको हम डेफिनेट ट्रीटमेंट के साथ ये बता सकते हैं कि अल्टीमेटली उसके मेनोपॉजल होने के बाद जैसे सिंगल फाइब्रॉइड है उसकी श्रिंकेज के साथ ये कंप्लेन उसकी एचएमबी वाली सेटल हो सकती है, मतलब एक चीज एडिशनल हम काउंसलिंग में. मैं बताती हूँ, देखो अगर पेशेंट फॉर एग्जांपल 48 इयर्स की है एंड शी हैज गॉट अ सिंगल फाइब्रॉइड एंड शी इज हैविंग एचएमबी, तो अब हम अब उसके अभी अगर फॉर एग्जाम्पल 51 ईयर तक उसको मेनोपॉज नहीं आया तो ये मतलब तो नहीं ना, क्योंकि मेडिसिन से तो पीरियड्स इसके ठीक नहीं होंगे, मेडिसिन से तो फाइब्रॉइड का हल नहीं निकलेगा ब्लीडिंग का. तो क्या वो 3 साल तक ब्लीड किया जाएगी? किया जाएगी. सो आप इस पेशेंट में जिसमें सिंगल फाइब्रॉइड है शी इज 48 एंड शी इज हैविंग एचएमबी, इसके अंदर आप उसको यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन की नंबर 1 ऑप्शन दे सकते हो, नंबर 2 पे हिस्टरेक्टमी, फिर नंबर 3 पे तो कुछ भी नहीं कि आप कहोगे छोड़ तो नहीं दोगे ना 3 साल तक मेनोपॉज तक, तो आप इसको इस तरीके से कर सकते हो. और अगर यही पेशेंट होती है और एसिम्प्टोमेटिक फाइब्रॉइड होता तो फिर डेफिनेटली यू वुड नॉट हैव डन एनीथिंग. आप उसे कह देते कि इट्स एन इंसिडेंटल फाइंडिंग ऑन अल्ट्रासाउंड, इट इज नॉट डूइंग एनी हार्म टू यू, इट्स नॉट सिम्प्टोमेटिक, इट हैज नो ऑलमोस्ट लेस देन 0.1% चांस ऑफ चेंजिंग इन टू मेलिग्नेंसी, सो यू कैन जस्ट stop worrying about this fibroid and wait till menopause. After menopause this will shrink or aap yearly chahe uska scan kara ke follow up karte jao, and if you get any symptoms you can always come back to me. So that's a complete answer. If you are leaving a fibroid inside without doing anything, so this is a complete counseling that needs to be done ke usne wapas kab aana hai aapke paas aur usko kyun nahi zarurat kuch bhi karane ki. Okay ji, pehle Shandana phir Farzana. Ji Shandana. अच्छा, अस्सलाम वालेकुम मैम. मैम जिस तरह से आपने जो सिनेरियो बताया था ना, नहीं बताया ना कि सब म्यूकोजल भी है, तो क्या हम ये काउंसलिंग में पेशेंट को बताएंगे कि सब म्यूकोजल का जो है रोल होता है ना इनफर्टिलिटी में, और बाकी फाइब्रॉइड्स अगर हम हटा भी दें तो उसका इतना रोल नहीं है कि चांसेस भी कम है उसके इनफर्टिलिटी का. अगर ये एंडोमेट्रियम इंडेंट ना कर रहे होते, शी इज अ यंग पेशेंट, शी हैज नॉट टेकन एनी ओवुलेशन इंडक्शन बिफोर एंड हर ट्यूब्स आर पेटेंट, देन यू कैन टेक हर फॉर द ओवुलेशन इंडक्शन. जी शंदना. और मैम मतलब ये भी अगर हम उन्हें कहें ना कि अगर अगर ये स्ट्रक्चर डिस्कशन में अगर हमसे कोई पूछे ना एग्जामिनर कि अगर इतने स्मॉल फाइब्रॉइड्स हैं उसको और सबम्यूकोजल नहीं है तो क्या आप हटाएंगे कि नहीं, क्योंकि इस तरह से MRCUG का जो है वो एक सिनेरियो था ना, तो उसमें इन्होंने लिखा था कि इसमें सर्जरी का कोई रोल नहीं है. आप ये कहोगे कि मतलब ये स्मॉल फाइब्रॉइड्स हैं तो हम इनको नहीं हटाएंगे क्योंकि सबम्यूकोजल का रोल होता है इनफर्टिलिटी. व्हाट साइज 2 to 3 centimeter. हाउ मेनी टोटल? अब उसके 10 फाइब्रॉइड अगर 2 into 3 centimeter के फाइब्रॉइड में, या फाइब्रॉइड स्टडेड विद 2 into 3 centimeter स्मॉल फाइब्रॉइड्स and you are going to perform IVF, then these need to be removed. So it depends how many and what is the size and what is the location. Agar ek do ya do char sirf 2 to 2 centimeter ke, chalo you can leave them. But if there are like 10 or more, or the fibroid or the uterus is studded with small fibroids, does not really mean you're not going to do anything, right? मतलब मैम हम IVF के लिए हम कहेंगे कि हम रिमूव करेंगे उससे पहले अगर IVF करना. Depends on the number and the size and location. ठीक है, सही जी. फरजाना ने क्यों हैंड रेस किया? मैम ये प्रेगनेंसी में अगर आ जाए फाइब्रॉइड, मेरी अपनी पेशेंट है उसको 10 वीक्स पे 10 सेंटीमीटर फाइब्रॉइड इंसिडेंटल फाइंडिंग थी और वो स्पॉटिंग. कोई बात नहीं, 10 सेंटीमीटर इज अ बिग फाइब्रॉइड. इनिशियली यू विल टेल हर एंड यू विल टेल हर दैट 12 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी मोस्ट ऑफ द फाइब्रॉइड, इफ यू नो द इंसिडेंस दैट्स इवन बेटर, मोस्ट ऑफ द फाइब्रॉइड्स कीप ऑन इंक्रीजिंग द साइज फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बिकॉज ऑफ ईस्ट्रोजन एंड ऑल, फाइब्रॉइड का साइज बढ़ता है एंड शी इज ऑलरेडी हैविंग
10 सेंटीमीटर फाइब्रॉइड, तो कोई बात नहीं, यू कीप ऑन मॉनिटरिंग हर और 12 वीक्स के बाद उसका साइज स्टेबल हो जाता है, टर्म पे जाके स्टेबल रहता है, डिलीवरी के बाद साइज दोबारा श्रिंक हो जाता है फाइब्रॉइड का. सो यही सारी चीजें आप उसे काउंसिल करोगे. मीनवाइल अगर खुदा ना खास शी डेवलप्स रेड डीजनरेशन और शी डेवलप्स सम पेन, अकॉर्डिंगली आप उसको पेन की कंजर्वेटिव मैनेजमेंट से ट्रीट करोगे ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. और उसके बाद जब वो टर्म पे पहुंचेगी पेशेंट, यू विल अगेन डू द डिटेल्ड स्कैन्स, नो एग्जैक्टली द लोकेशन ऑफ द फाइब्रॉइड, 10 सेंटीमीटर का फाइब्रॉइड प्रेगनेंसी में यूट्रस पे कहाँ है, सो दैट इफ यू आर डिसाइडिंग एट नॉर्मल डिलीवरी एंड द फाइब्रॉइड इज ऑन सर्विक्स, देन डेफिनेटली नॉर्मल डिलीवरी इज नॉट गोइंग टू बी इजी और मे बी इम्पॉसिबल. इफ यू आर डूइंग अ सीजेरियन सेक्शन, यू नीड टू नो दैट इफ इट इज इफ द फाइब्रॉइड इज ऑन द इंटीरियर सर्फेस इन द लोअर सेगमेंट, देन यू नीड टू चेंज द साइट ऑफ योर इंसिजन फॉर द सीजेरियन सेक्शन, etc. During cesarean section, myomectomy is not considered to be good and it is not indicated also. However, if the fibroid comes at the site of incision, agar incision dete be waha fibroid aa jaye to phir to unavoidable ho jata hai myomectomy karna. However, myomectomy during cesarean section is supposed to be bad. Theek hai, to I think we have covered almost All the scenarios of the fibroid, बातों में हमने काफी चीजें कवर कर ली हैं वैसे. मैम एक छोटा सा क्वेश्चन और पूछूंगी. जी मैम, यूट्राइन आरटी एम्बोलाइजेशन का शायद मैं मिक्सअप कर रही हूँ, कोई इफेक्ट है ओवेरियन रिजर्व पे कहीं, शायद मुझे याद पड़ता है ओवेरियन. यूट्राइन आरटी एम्बोलाइजेशन, देखो यूट्राइन आरटी एम्बोलाइजेशन इज अ वेरी गुड treatment modality for fibroid also, maybe because it prevents patient from the morbidity of major surgery, but iske specific results agar dekho, seedhi si baat hai, agar ek hum as hum yahan pe jo doctor practice bhi kar rahe hain, we are hum yahan pe duniya ke chalo is part mein, we got uterine artery embolization in our country also available now and almost har jagah ho rahi hai, but जब हर जगह दुनिया में हो रही है तो फिर why has it not replaced myomectomy? Why this? Because अगर ये इतनी बड़ी चीज है, मेरा ये I don't know, this is ये मेरी सोच है, मतलब ये अभी मतलब ये कोई पेपर नहीं इस पे आया हुआ या कुछ ऐसा नहीं, बट ये एक वैसे सवाल है as a whole के if it is that good that it is preventing a patient from the hazard of myomectomy. Myomectomy is a major procedure. पूरी यूट्रस में से चीजें यू नो फाइब्रॉइड निकलना और फिर उसे यूट्रस में प्रेगनेंसी करना, ऑब्वियसली इट इज दैट हैज गॉट मॉर्बिडिटी, बट यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन ऑल ओवर द वर्ल्ड हैज नॉट रिप्लेस्ड मायोमेक्टमी येट. मायोमेक्टमी अभी भी यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन से कहीं ज्यादा की जाती है, हैज गॉट मोर पेपर्स, हैज गॉट मोर स्टडीज डन, हैज गॉट मोर रिजल्ट्स अवेलेबल, मोर रिकमेंडेड. आप कॉन्फ्रेंसेस पे चले जाओ, आप डिफरेंट दुनिया के पेपर्स जाके सुनो, इनफर्टिलिटी ले लो, HMB ले लो, सो मायोमेक्टमी और हिस्टेरेक्टमी. हाँ हम कहते हैं चलो फैमिली कंप्लीट है, सिंगल फाइब्रॉइड गॉट गुड रिजल्ट्स, उसके बाद मेनोपॉज आ जाता है, चलो ठीक है, वो बच बच्चा बहुत अच्छा हो जाता है, बट अगेन यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन आल्सो हैज गॉट फ्यू साइड इफेक्ट्स, इट मे एंड अप इन हिस्टेरेक्टमी लेटर ऑन आल्सो, इट मे नॉट बी एबल टू यू नो वो हर एक की सॉरी म्यूट करूंगी 10-12% हर चीज का इंसिडेंस है, लाइक इट मे नीड टू द पेशेंट मे नीड टू बी टेकन बैक टू द इमरजेंसी एटसेट्रा, जो हर प्रोसीजर से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन होते हैं. ओवेरियन रिजर्व से भी रिलेटेड इसका इंसिडेंस दिया हुआ है, उसकी वजह यह है कि अगर आप यूट्राइन ब्लड सप्लाई जाके कहीं पे बंद कर रहे हो तो वो जो कोलैटरल्स ओवेरियन उसमें ओवेरियन लिगामेंट में जाते हैं तो चलो वो थोड़े से कॉम्प्रोमाइज होते हैं, बट नॉट मच. So, इतना है, बट इट इज नॉट लाइक बहुत ज्यादा वेरियन रिजर्व के ऊपर उसका इफेक्ट आ जाता है. सो बिकॉज इनफर्टिलिटी पेल्विक से जो वेरियन आर्टरी आ रही होती है वो तो ओवरी में आ रही होती है, सो वो सिर्फ उतना ब्लड सप्लाई कॉम्प्रोमाइज होता है जो वेरियन लिगामेंट से ओवेरियन सप्लाई तक जा रहा होता है ओपी तक, सो वो वेरियन रिजर्व में होता है. तो यस वी विल कीप यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन इन आवर लिस्ट, बट सेलेक्टेड हर चीज में सेलेक्टेड पेशेंट है ना, मायोमेक्टमी का पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए. इवन इस पे भी बहस हो सकती है कि शी इज अनमैरिड एंड शी इज हैविंग मल्टीपल फाइब्रॉइड, शी सेज दैट शी वांट्स ऐसी ट्रीटमेंट दैट शी डजंट वांट टू गो थ्रू द रिकरिंग मायोमेक्टमीज,
तो भी आप उसको काउंसिल कर सकते हो अबाउट हिस्टेरेक्टोमी आल्सो इवन सो आप मतलब यू यू नीड टू सिलेक्ट द पेशेंट फॉर द प्रॉपर प्रोसीजर. ये सारी बात है फाइब्रॉइड और हर पेशेंट हर एक से अलग होगा. ये नहीं याद रट्टा मार के चले जाना कि ये एज है तो मैंने इसमें ये कर देना है. यू हैव टू हैव द कॉन्सेप्ट कि किसमें आप क्या सिलेक्ट कर रहे हो. मैम एक्सक्यूज मी जी मैं आपसे मैंने अभी ये जो क्वेश्चन पूछा कि प्रेगनेंसी में मायोमेक्टमी कर सकते हैं कि नहीं. मैडम वो प्रेगनेंसी विद फाइब्रॉइड का जो टॉग है उसमें लिखा हुआ था कि एंटीनेटल मायोमेक्टमी मे बी रिक्वायर्ड फॉर सीवियर पेन फ्रॉम डीजनरेटिंग फाइब्रॉइड और अ लार्ज और रैपिडली एनलार्जिंग फाइब्रॉइड. मेरी बात सुनो सही कह रहे हो क्या है. देखो फाइब्रॉइड रेडीजनरेशन का इंसिडेंस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी देखो इज रेयर राइट. फिर उसके बाद देखो ये नहीं है कि आप पेशेंट को मरने के लिए छोड़ दो कि मैंने नहीं करनी मायोमेक्टमी. ऑब्वियसली इफ देयर इज टॉर्जन इन द पेडिकल ऑफ अ फाइब्रॉइड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इफ देयर इज रेडीजनरेशन टू दैट एक्सटेंट अगेन वार्ड में आपने कितनी मायोमेक्टमीज होते देखी है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. नन. ठीक है ना. क्योंकि वो बहुत रेयर चीज होती है जब जाकर ये फैसला करना पड़ जाए एंटीनेटली खुदा ना खास्ता. बट देन दैट्स अ वेरी बिग डिसीजन टू टेक. ठीक है. सो आप जहां पे फंसो ना जहां ये सवाल आया आप सोचो मैंने अपने 4 साल की ट्रेनिंग में क्योंकि 4 साल की ट्रेनिंग कोई आम ट्रेनिंग नहीं है हमारे कंट्री में. यू गो थ्रू आपके दिन रात के हजारों मरीज बिकॉज इतना रश होता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कि आपको इतना हैंड्स ऑन मिल जाता है आपका इतना एक्सपोजर हो जाता है. अगर आप सोचो कि इन 4 सालों में भी मैंने कभी ये चीज होते नहीं देखी तो एग्जाम में ही क्यों मैं करूं राइट. सो अगर कहीं पे लिखा है बिल्कुल लिखा है जाहिर है मरीज को मरने के लिए तो नहीं छोड़ देना. उसका टॉर्जन हो गया पेडिकल में फाइब्रॉइड की या उसका रेडी जनरेशन इस एक्सटेंट तक पहुंच गया है. हालांकि रेडी जनरेशन में कंजर्वेटिव मैनेजमेंट ही बहुत लंबी की जाती है और फिर जाके कहीं फैसला होता है किसी चीज का. ठीक है. एंड ऑलवेज रिमेम्बर रेयर थिंग्स नेवर हैपन इन एग्जाम. रेयर बातें करने की तो जरूरत ही नहीं होती. ठीक है. चलो मैम प्रेगनेंसी विद फाइब्रॉइड में 10 सेंटीमीटर का फाइब्रॉइड एंटीरियर वॉल पे और लोअर एस्पेक्ट ऑफ द यूट्रस नियर टू सर्विक्स है तो मैडम इंसिजन कहाँ देंगे. ऐसी सिचुएशन में पहले तो बोलो कि इट्स अ वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन एंड अ वेरी डेंजरस सिचुएशन और आप अपर सेगमेंट में दोगे. यू विल ट्राई टू कीप योरसेल्फ अवे फ्रॉम द फाइब्रॉइड. अस्सलाम वालेकुम मैडम. मैं मेकअप खोलोगे एब्डोमेन को. जी सबा क्विकली लास्ट क्वेश्चन. हाँ जी मैडम. मैडम एक पेशेंट थी मेरे पास आई थी वो 3 मंथ प्रेगनेंसी थी विद एंटीरियर वॉल फाइब्रॉइड विद रिटेंशन ऑफ द यूरिन. तो हम लोग मैडम इस पेशेंट को फिर कैसे चलाएंगे रिटेंशन ऑफ यूरिन क्योंकि कैथेटराइजेशन ये भी हो सकता है. सेल्फ कैथेटराइजेशन सेल्फ कैथे इंटरमिटेंट वो सेल्फ कैथेटराइजेशन करती रहेगी पूरी होल प्रेगनेंसी में मैडम. तो रिस्क ऑफ सिस्टाइटिस चांसेस या कॉम्प्लिकेशन फिर नहीं. रिस्क ऑफ मायोमेक्टमी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ज्यादा है कि रिस्क ऑफ सिस्टाइटिस है ज्यादा. नहीं वो सेल्फ इंटरमिटेंट कैथेटराइजेशन करती रहेगी बाद में अगली प्रेगनेंसी से पहले चाहे वो फाइब्रॉइड निकाल देंगे. ठीक है मैडम. थैंक यू मैडम. यही सवाल.